किसी भी बीमारी की आयुर्वेदिक चिकित्सा या हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे चैनल आयुर्वेदिक समाधान को सब्सक्राइब जरूर करें। काली खांसी को ठीक करने के लिए घरेलू उपाय। काली खांसी में नारियल का शुद्ध तेल बिना किसी सुगंध की मिलावट वाला 1 वर्ष के बालक को 4 ग्राम रोज 4 बार पिलाने से लाभ होता है। 5 बादाम शाम को पानी में भिगो दें, सुबह छिलकर उसमें मिश्री और 1 कली लहसुन को मिलाकर पीस लें और खिलाएं। 2-3 दिन में काली खांसी यानी कुकुर खांसी ठीक हो जाती है। बच्चे को लहसुन की माला पहनाना एवं इसके तेल की मालिश भी लाभदायक है। लहसुन का ताज़ा रस 10 बूंद, शहद और पानी 4 ग्राम ऐसी एक मात्रा दिन में 4 बार दें। चने की दाल के बराबर पीसी हुई फिटकरी गर्म पानी से रोज लेने से कुकर खांसी ठीक हो जाती है। लौंग को आग में भूनकर शहद में मिलाकर चाटने से काली खांसी ठीक हो जाती है। तुलसी के पत्ते और काली मिर्च समान भाग पीस लें, इसकी मूंग के बराबर गोलियां बना लें, 1 गोली 4 बार दें, इससे काली खांसी ठीक हो जाती है। कच्ची मूली का रस 62 ग्राम गन्ने के रस में मिलाकर दिन में 2 बार पिलाने से काली खांसी में लाभ होता है। अगर आपके जहन में कोई सवाल या परामर्श हो तो कमेंट जरूर करें। धन्यवाद।